إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ وقال تعالى الرجال قوامون على النساء وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما منكن امرأة تقدم ثلاثة من ولدها إلا كانوا لها حجاب من النار قالت امرأة منهن واثنين يا رسول الله قال واثنين قال ثم لم يسأله عن الواحد عورتوں کے دکھ عجب ہیں عورتوں کے دکھ عجب ہیں اور سکھ اس سے عجیب ہنس رہی ہوتی ہیں اور کاجل بھیگتا ہے ساتھ ساتھ معزز حاضرین ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشیں پیاری مائیں اور بہنیں 13/8/2020 کے اس خطبہ جمعہ میں جو موضوع لے کر کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں وہ موضوع عورتوں کے متعلق ہے عورتوں کے حقوق ان کے واجبات کیا ہیں ان کے فرائض کیا ہیں اس تعلق سے چند باتیں میں اپنی ماؤں اور بہنوں کو خطاب کر کے ان سے مخاطب ہوں گا انشاءاللہ اور اس کی روشنی میں آپ بھی مستفیض ہوں گے آپ بھی استفادہ کریں گے مجھے یاد آ رہا ہے صحیح بخاری کے اندر امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک باب باندھا ہے باب هل يجعل للنساء على هدة في العلم اور اس باب کے تحت امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک حدیث ذکر کی ہے کہ عورتوں کے لیے ان کو دین اور علم کی باتیں سکھانے کے لیے ان کے مسائل کو ان کے سامنے واضح کرنے کے لیے کچھ مخصوص دن کچھ مخصوص وقت متعین کر دیا جائے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ عورتوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غلبنا علیک الرجال مرد حضرات یہ ہم پر غالب آگئے کس چیز میں غالب آگئے
आप जब भी कोई वाज फरमाते हैं, जब भी कोई खुतबा देते हैं, जब भी कोई तकरीर करते हैं, जब भी आप नसीहत करते हैं, तो मर्द हजरात ये आगे बढ़ करके शरीक हो जाते हैं, मर्द हजरात ये आपकी मजलिसों में शामिल हो जाते हैं, हम शरीक नहीं हो पाती, हम पीछे रह जाती हैं। लिहाजा आप ऐसा करें कि कोई एक दिन मुतय्यन कर दें, कोई एक वक्त मुतय्यन कर दें, हम उसमें शामिल होकर के आपसे दीन की बातें, इल्म की बातें, अपने मसाइल के बारे में हम आपसे पूछ लें, आपसे जानकारी हासिल कर लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ठीक है, तुम फला दिन फला औरत के घर इकट्ठा हो जाओ, उसके बाद वो औरतें उस दिन उस औरत के यहाँ उसके घर में इकट्ठा हुई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों के दरमियान आप तशरीफ़ लाए और उनको खिताब फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की और इल्म की बातें उनके सामने बयान की। उन तमाम बातों में एक बात जो रावी ने इस हदीस में ज़िक्र किया है, कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तुम में से जिस औरत का तीन बच्चा, जिस औरत के तीन बच्चे बुलूगत से पहले कम सिनी की हालत में, कम उम्री की हालत में इंतकाल कर जाएं, तो ये बच्चे कल क़यामत के दिन जहन्नम से पर्दा, आड़ और रुकावट साबित होंगे, जहन्नम से बचाव का ज़रिया साबित होंगे। फ़कालत इमरातुम मिनहुन्न या रसूल अल्लाह, एक औरत खड़ी हुई और कहने लगी है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ऑफर सिर्फ तीन बच्चों वालों के लिए है कि जिसका तीन बच्चा मर जाए सिर्फ उसी के लिए है, वर्थ नहीं, नहीं दो के लिए नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वर्थ नहीं, नहीं, जिस औरत के दो बच्चे भी कम सिनी की हालत में बुलूगत से पहले इंतकाल कर जाएं, वफात कर जाएं, तो ये बच्चे कल क़यामत के दिन उसके लिए जहन्नम से बचाव का जरिया साबित होंगे। रावी कहते हैं वलम यसअलहु अनिल वाहिद, फिर उस मजलिस में मौजूद किसी औरत ने एक बच्चे के बारे में सवाल नहीं किया। लेकिन मैं आपको बता दूं, एक दूसरी रिवायत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी दूसरी मुनासिबत से आपसे इस्तफसार किया गया, सवाल किया गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिस औरत का एक बच्चा भी बुलूगत से पहले मर जाए, वफात कर जाए, तो यह बच्चा भी कल क़यामत के दिन उसके लिए जहन्नम से पर्दा, जहन्नम से रुकावट और आड़ का जरिया साबित होगा। ये तमाम बातें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों की मजलिस से खिताब किया, औरतों को दीन की बातें सिखाईं। इसी तरह सही बुखारी के अंदर हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद का खुतबा दिया, मर्दों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खिताब किया, आपको लगा कि शायद मेरी बात औरतों तक नहीं पहुंच सकी है, शायद मेरी बात औरतों ने नहीं सुनी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों के दरमियान से खड़े हुए और औरतों के पास आए, आपके साथ हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु भी थे, आप उनके पास आए और खड़े हो गए, खड़े होकर के औरतों से खिताब किया कि अए औरतों की जमात, तुम लोग सदका करो क्योंकि मैंने तुम्हें जहन्नम में बहुत ज्यादा देखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों के दरमियान खिताब कर रहे हैं और औरतों को मुखातब करके कह रहे हैं कि तुम लोग सदका करो क्योंकि तुम्हारी तादाद मैंने जहन्नम के अंदर बहुत ज्यादा देखी है। फ़क़ालत इमरातुम मिनहुन्न जज़ला, एक जबरदस्त मोटी और तगड़ी औरत खड़ी हो गई और कहने लगी अल्लाह के रसूल वलिमादा या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम जहन्नम में क्यों ज्यादा जाएंगी, हम जहन्नम में हमारी तादाद ज्यादा क्यों होगी, इसका सबब क्या होगा, इसकी वजह क्या है, अयकफुरना बिल्लाह, क्या हम अल्लाह के साथ शरीक करती हैं, अल्लाह के साथ कुफ्र करती हैं। قال لا بل تكثرن اللعن وتكفرن العشير, नहीं, तुम लान तान ज्यादा करती हो, तुम गाली गलूज ज्यादा करती हो, तुम ओल फोल ज्यादा बकती हो, तुम हफवा ज्यादा करती हो, वतकफुरन लाशीर, और अपने शोहर की नाफरमानी करती हो। तो शोहर की नाफरमानी और लान तान ज्यादा करना यह औरतों के ज्यादा से ज्यादा जहन्नम में दाखिल होने का, जहन्नम में पहुंचने का जरिया है, यह है उसका सबब। और इसी हदीस की एक दूसरी रिवायत में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया लौ अहसनत इला इहदाहुन अद्दहर थुम्म रात मिनक शैआ قالت والله ما رأيت منك خيرا قط, अगर तुम जिंदगी भर एक औरत के साथ हुस्न सुलूक करो, जिंदगी भर एक औरत के साथ एहसान करो, जिंदगी भर एक औरत के साथ खैर और भलाई का मामला करते रहो,
फिर ثُمَّ رَأَيْتَ مِنْكَ شَيْئًا, फिर अगर उसे जरा सी तकलीफ पहुंचती है, उसे जरा सी परेशानी लाइक होती है, तो फौरन बोलती है قَالَتْ وَاللَّهِ مَا رَأَيْتُ مِنْكَ خَيْرًا قَطْ, अल्लाह की कसम मैंने तुझमें कभी कोई खैर नहीं देखा, कोई भलाई नहीं देखी, जब से इस घर में मैं आई हूं तुमने मुझे नौकर बना के रख दिया है, जब से मैं तुम्हारे घर आई हूं तुमने मुझे खातिब बना के रख दिया है, मैं अपने मैके अपने घर अपने बाप के यहां बड़ी नाजुक नखरों से पली बड़ी थी, जब से तुम्हारे यहां मेरा निकाह हुआ है तुम्हारे घर पर मैं आई हूं, सुबह से लेकर शाम तक मुझे काम करना पड़ता है, तुमने मुझे नौकरानी बना के रख दिया है, मेरे सर में दर्द, मेरे कमर में दर्द, और न जाने कहां कहां दर्द रहता है, और न जाने कौन कौन सी बातें ये औरतें कहती हैं जो आप लोग मुझसे ज्यादा अच्छी तरह से जानते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर तुम जिंदगी भर उसके साथ एहसान करो, उसके साथ सुलूक करो, इस औरत के साथ, तो औरत अगर जरा सा भी जिंदगी के किसी मोड़ पर, जिंदगी के किसी लम्हे में अगर उसको जरा सी परेशानी हुई तो फौरन बोलती है मैं तुझमें कभी कोई खैर कोई भलाई नहीं देखी। ये तमाम बातें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों की मजलिस से खिताब किया, औरतों के दरमियान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात रखी। इन बातों का मकसद यह था कि औरतें इन बातों को सीख लें और फिर इन्हीं बातों की रोशनी में वो अपनी जिंदगी को मुरतब करने की कोशिश करें। इसलिए मेरी प्यारी माएँ और बहनें, अगर मेरी ये बात सुन रही हैं, मेरी बात समझ रही हैं, तो इस बात को अच्छी तरह से जहन नशीन कर लें, इस बात को अपने अक्लो दिमाग में, दिल और दिमाग में बिठा लें कि इंसानी समाज की बुनियाद दो मखलूक मर्द और औरत पर कायम है, समाज की गाड़ी इन्हीं दो पहियों पर चल रही है, एक पहिया अगर मर्द है तो दूसरा पहिया औरत है, अगर गाड़ी का कोई एक पहिया या गाड़ी का कोई एक जुज खराब हो जाए या काम करना बंद कर दे, छोड़ दे, तो फिर जिंदगी की गाड़ी तबाह हो जाएगी। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने समाज की बुनियाद इन्हीं दो कंधों पर, मर्द औरत के नाजुक कंधों पर रखा है, अगर इनमें से कोई एक फर्द भी अपनी जिम्मेदारी से गफलत बरतने की कोशिश की तो फिर जिंदगी की गाड़ी कभी भी कामयाबी के साथ नहीं चल सकती। जैसे इंसान दुनिया में जो गाड़ी चलाता है, अगर उसका कोई एक पुर्जा, उसका कोई एक पहिया या उसका कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाए तो फिर उस तेज रफ्तारी के साथ नहीं चल सकती जिस तरह उसे चलना चाहिए। बेआईन ही यही मिसाल है समाज के अंदर, सोसाइटी के अंदर मर्द और औरत की। अगर इनमें से कोई एक भी बंदा, चाहे वो औरत हो चाहे मर्द हो, अगर अपनी जिम्मेदारी से गफलत बरतने की कोशिश की, फिर जिंदगी कभी कामयाबी के साथ चलने वाली नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी वजह से इरशाद फरमाया अन्निसाउ शकायकुर रिजाल, कि औरतें ये मर्दों के बराबर हैं, औरतें ये मर्दों के मानिंद हैं। जिस तरह मर्दों के कुछ हुकूक, कुछ वाजिबात, कुछ फराइज हैं जो औरतों के ऊपर वाजिब हैं, ऐसे ही औरतों के कुछ हुकूक वाजिबात हैं, कुछ फराइज हैं, कुछ जिम्मेदारियां हैं जो मर्दों के ऊपर वाजिब हैं, जो मर्दों के ऊपर फर्ज हैं। अल्लाह की बंदगी करने में, अल्लाह की इबादत करने में, अल्लाह की जन्नत हासिल करने की कोशिश करने में मर्द और औरत के दरमियान जरा भी फर्क नहीं है, जरा भी फर्क नहीं है। जो अमल मर्द के लिए नेकी, मर्द के लिए सवाब और जन्नत में पहुंचाने वाले हैं, वही अमल औरत के लिए भी नेकी, सवाब और जन्नत में पहुंचाने वाले हैं। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया मन अमिला सालिहन मिन दकरिन व उन्था वो हुआ मोमिन, जो कोई नेक अमल करेगा, जो कोई बेहतर और अच्छा अमल करेगा, चाहे वो मर्द हो, चाहे वो जकर हो या उनसा, मर्द हो या औरत हो, हम उसे बेहतरीन जिंदगी अता करेंगे। तो नेक अमल कौन करेगा? मर्द करेगा। नेक अमल कौन करेगा? औरत करेगी। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस तरह पांच वक्त की नमाजें मर्दों के ऊपर फर्ज करार दी हैं, ऐसे ही पंज वक्ता नमाजों की अदायगी औरतों के ऊपर भी फर्ज है। मगर अफसोस की बात है, अफसोस का मकाम है कि आज हमारे समाज के अंदर औरतों को नमाज पढ़ने की ना तो तलकीन की जाती है, ना तरगीब दी जाती है, और ना ही उन्हें उभारा जाता है, उनको कोई ताकीद नहीं की जाती। और यही वजह है कि आज हमारे समाज के अंदर, हमारे माशरे के अंदर 95% औरतें नमाजों का एहतमाम नहीं करती, नमाज नहीं पढ़ती। जबकि दीन इस्लाम की जो असास है, दीन इस्लाम की जो बुनियाद है, तौहीद और ईमान के बाद पहली असास नमाज का कायम करना है। तौहीद और ईमान के बाद
पहली असास नमाज का कायम करना है। जो शख्स नमाजों की का अहतमाम नहीं करता वो कभी भी खैर और भलाई की डगर पर कायम नहीं रह सकता, और जो शख्स नमाजों का अहतमाम करता है वो भलाई के रास्ते पर कायम रहता है, अल्लाह ताला उसके साथ भलाई का मामला करता है। इसलिए मेरी पहली बात यह है, जैसा कि सुनन नबी दाऊद और सुनन नसई की रवायत में है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अय्युमा इमरातिन सल्लत खमसहा व सामत शहरहा व अहसनत फरजहा व अताअत बालहा दखलत मिन अय्यि अबवाबिल जन्नति शाअत। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो औरत पंज वक्ता नमाजों का एहतमाम करे, उसकी अदायगी करे और वसामत शहरहा, रमजानुल मुबारक के महीने का रोजा रखे, वो अहसनत फरजहा और अपनी इज्जत व आबरू की हिफाजत करे, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे, वो अताअत बहलहा और अपने शौहर की इताअत उसकी फरमाबरदारी करे, उसकी बात माने, दखलत मिन अय्यि अबवाबिल जन्नति शाअत, वो जन्नत के जिस दरवाजे से दाखिल होना चाहे जन्नत में दाखिल हो सकती है। सिर्फ चार काम है बस, औरतों को सिर्फ चार काम करने की जरूरत है, वो जन्नत के जिस दरवाजे से चाहें जन्नत के अंदर दाखिल हो सकती है। पहली बात क्या है? नमाजों का एहतमाम। लिहाजा मेरी माएँ और बहनें, नमाजों का एहतमाम करें, नमाजों पर हमेशगी बरतने की कोशिश करें, उसके लिए आप मशक्कत बर्दाश्त करें, उसके लिए आप तकलीफें झेलें चलेगा, लेकिन नमाजों को तर्क करने की कभी नौबत ना आने दें। इसलिए अगर आप खाना ना खाएं तो भी चलेगा, आप भूखे रह जाएं तो भी चलेगा, आप परेशानियां और मशक्कतें झेलें तो भी चलेगा, लेकिन नमाज छोड़ दें यह चलने वाली बात नहीं है, यह बर्दाश्त करने वाली बात नहीं है। आपके पास कोई ऐसा उज्र नहीं है जो अल्लाह की बारगाह में कारगर और मकबूल हो सके, कोई ऐसा उज्र नहीं है। आज हमारे समाज की माएं और बहनें, औरतें कैसे कैसे बहाने करती हैं, अल्लाह अकबर। अजी बच्चा छोटा है जी, पेशाब कर देता है, पैखाना कर देता है, उसकी रेख देख उसकी खिदमत करने के लिए हमको टाइम नहीं मिलता नमाज पढ़ने के लिए, ये सब बहाने करती हैं, ये सब झूठी बातें हैं, ये सारे बहाने सिर्फ बहाने हैं, अल्लाह की बारगाह में कभी कबूल नहीं हो सकता। इसलिए अगर बच्चा छोटा है, अगर वो लड़का है दूध पीता है, दो साल के अंदर का है, पेशाब कर दिया, आप पेशाब की जगह पे छींटे मार लें, आपके लिए काफी होगा। गुस्ल करना, कपड़े बदलना, पूरे कपड़े को धुलना, यह आपके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके ऊपर फर्ज नहीं किया है। इसी तरह से अगर वो बच्ची है, पेशाब कर दिया आपके कपड़े पर, आपके बदन के हिस्से पर, किसी हिस्से पर लग गया, तो आप उसको धुल लीजिए। आपको आपका अपना गुस्ल अपनी जगह पर बाकी है, आपको दोबारा गुस्ल करने की जरूरत नहीं है, आपको दोबारा नए कपड़े पहनने की जरूरत नहीं है, आप उसी कपड़े जहां पे जिस जगह पे पेशाब लगा हुआ है उस जगह को धुल लीजिए, बदन के उस हिस्से को धुल लीजिए, आप पाक हो जाएंगी, आपको दोबारा अलग से गुस्ल करने की जरूरत नहीं है। इसलिए यहां तक कि अगर आपका शौहर, जो आपके लिए जन्नत भी है, आपका शौहर आपके लिए जहन्नम भी है, अगर वो भी आपको नमाज से मशगूल कर देता है, या नमाज से ताखीर करने का हुक्म देता है, या नमाज पढ़ने से आपको मना करता है, रोकता है, वलायाज़ु बिल्लाह, अगर कोई शौहर नमाज पढ़ने से मना करता है, तो ऐसी सूरत में, ऐसी हालत में शौहर की इताअत नहीं की जाएगी, शौहर की बात नहीं मानी जाएगी। क्यों? इसलिए शरीयत का एक कायदा है, बुखारी की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमत ताअतु फिल मारूफ, किसी भी इंसान की इताअत और फरमाबरदारी सिर्फ और सिर्फ मारूफ चीजों में, खैर और भलाई के कामों में की जाएगी। दुनिया का कितना ही अजीम इंसान क्यों ना हो, अगर वो अल्लाह की नाफरमानी करने का हुक्म देता है तो उसकी बात नहीं मानी जाएगी, उसकी बात को तस्लीम नहीं किया जाएगा। इसलिए शरीयत का एक कायदा है, लिहाजा अगर वो शौहर हो, अगर वो बाप हो, अगर वो भाई हो, अगर आपको नमाज पढ़ने से रोकता है तो फिर ऐसी सूरत में बाप की बात नहीं मानी जाएगी, शौहर की बात नहीं मानी जाएगी, भाई की बात नहीं मानी जाएगी। लिहाजा मेरी माएँ और बहनें, नमाजों का एहतमाम करें, उसके लिए आप मशक्कत झेलें, उसके लिए आप परेशानियां झेलें, इसलिए कि बगैर नमाज के आपकी जिंदगी की कोई अहमियत नहीं है, आपकी जिंदगी की बगैर नमाज के अल्लाह की नजर में कोई अहमियत बाकी नहीं रहती है।
और ये मशक्कत, ये परेशानियां, ये तकलीफें जो आप बर्दाश्त कर लेंगी, ये बहुत महदूद वक्त के लिए होगा, ये बहुत आसान और इंतहाई मुख्तसर वक्त के लिए होगा। मगर ना पढ़ने की सूरत में, ना पढ़ने के नतीजे में अल्लाह का जो अजाब आपका इंतजार कर रहा है, अल्लाह की जो सजा आपकी मुंतजर है, वो बहुत टेढ़ी, बहुत मुश्किल और बहुत दुश्वार होगी। उसे आप झेल नहीं सकेंगी, उसे आप बर्दाश्त नहीं कर सकेंगी, उसे आप तहम्मुल नहीं कर सकेंगी। इसलिए अगर मेरी ये बात आप समझ रही हैं, तो पहली बात यह है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, अय्युमा इमरातिन सल्लत खमसहा, ऐसी औरत जो पंज वक्ता नमाजों की का एहतमाम करे, वो जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे जन्नत में दाखिल हो सकती है। दूसरी बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बयान फरमाई, वअताअत बअलहा, ऐसी औरत जो अपने शौहर की खिदमत करती है, ऐसी औरत जो अपने शौहर की अताअत व फरमाबरदारी करती है, ऐसी औरत जो अपने शौहर की बात मानती है, वो जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो सकती है। और इस सिलसिले में सुनन तिर्मिजी, सुनन नसई की एक रवायत में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या लौ कुंतु आमुरु अन यस्जुदा अहदन लिअहदिन لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها ولكن لا تصلح أحد سجدة لأحد من الخلق। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अगर मैं दुनिया में किसी को यह हुक्म देता कि वो किसी मखलूक का सजदा करे, तो मैं बीवी को हुक्म देता कि अपने शौहर का सजदा करे, लेकिन दुनिया में किसी मखलूक को, किसी इंसान को किसी इंसान के लिए, किसी मखलूक को किसी मखलूक के लिए सजदा करना जायज नहीं है। अगर जायज़ होता तो मैं बीवी को हुक्म देता कि वो अपने शौहर का सजदा करे। और इसी तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी की रिवायत है, इदा दअर रजुलु इमरातहु इला फिराशिही फअबत फबात गज़बान अलैहा लअनतहा अलमलाइकतु हत्ता तुसबिहा व फी रिवायत ला यज़ालु रब्बुहा साख़ितन अलैहा फिस्समा। फरमाया कि अगर कोई शौहर अपनी बीवी को आवाज दे, अपनी बीवी को अपने बिस्तर पर बुलाए कुछ काम करने के लिए, फअबत, और वो बीवी उस शौहर की बात ना माने, शौहर की बात का इनकार कर दे, फबात गज़बान अलैहा, और शौहर उस बीवी से, अपनी बीवी से नाराज हो जाए, लानत हल मलाइकतु हत्ता तुसबिहा, पूरी रात फरिश्ते उस औरत पर लानत भेज दें। यह है शौहर का मकाम, यह है शौहर की अहमियत। आज हमारी माएं और बहनें बात बात पर शौहर की बात नहीं मानती, बात बात पर शौहर की नाफरमानी करती हैं और उनकी इज्जतों आबरू तक को मजरूह कर देती हैं। और एक रिवायत में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यज़ालु रब्बुहा साख़ितन अलैहा फिस्समा, कि ऐसी औरत पर जब शौहर आवाज दे, शौहर उसको बुलाए और बात ना माने, तो जब तक शौहर नाराज रहता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने अर्श के ऊपर उस औरत से नाराज रहता है। सही रिवायत है, यह है मकाम। और एक हदीस सुनन तिर्मिजी की आप भी सुन लें, लौ कान अज़्ज़ौज कुल्लु, कि अगर शौहर का पूरा बदन, शौहर का पूरा जिस्म पीप और मवाद से भर जाए, शौहर का पूरा जिस्म पीप और मवाद की आमाजगाह बन जाए, और ये बीवी या औरत उस पीप और मवाद के हिस्से को चाट चाट करके अपनी जबान से साफ कर ले, बुखारी की रिवायत है, साफ अपनी जबान से चाट चाट करके साफ कर ले, तब भी वो अपने शौहर का इस दुनिया के अंदर हक अदा नहीं कर सकती है। यह है शौहर का मकाम। मगर आज हमारी माएं और बहनें किस मोड़ पर जा रही हैं, किस रास्ते पर चल रही हैं, बात बात पर शौहर की नाफरमानी, बात बात पर लड़ाई झगड़े, बात बात पर तकरार बहसों तकरार करती नजर आती हैं। और फिर इसके नतीजे में अगर बच्चे हैं तो उन बच्चों पर उसका बहुत बुरा असर पड़ता है। बच्चे फिर बाद में जब वो शऊर और दानिशमंदी की उम्र में पहुंचेंगे, तो फिर वही बच्चे आपकी बात मानने से अपने आप को बचाएंगे, आपकी बात मानने से इनकार करेंगे, और फिर आप कहेंगे कि बच्चे बहुत नाफरमान हैं, बच्चे बहुत बिगड़े हुए हैं, गलत रास्ते पर चल रहे, हमारी बात नहीं मानते। आपने घर का माहौल ही ऐसा बनाया हुआ है, आपने घर की फिजा ही ऐसी बनाई हुई है कि बच्चे, और उसके बाद आप शिकायत करते हैं कि बच्चे बिगड़े हुए हैं, बच्चे बात नहीं मानते। याद रखें कि घर को जन्नत की नजीर बनाने में, या घर को जन्नत की मिसाल बनाने में, या जहन्नम जार बनाने में, माँ बाप का रोल बहुत बड़ा होता है।
माँ बाप का किरदार बहुत बड़ा होता है, इसलिए ये आपके ऊपर इन्हसार है, आपके ऊपर मुनहसर है कि आप अपने घर को जन्नत की नज़ीर बनाना चाहते हैं या फिर जहन्नम जार बनाना चाहते हैं, यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। और अगर आप इतनी बातें मेरी समझ रही हैं और आप लोग भी अगर समझ रहे हैं तो मैं एक दो हदीसें और पेश कर देता हूं। बुखारी की एक रिवायत में है, एक लंबी हदीस है, उस हदीस का एक टुकड़ा मैं आपके सामने पेश कर देता हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वल मरअतु राहियतुन फी बैत ज़ौजिहा वहिय मसऊलतुन अन मालिही व वलदिही, कि औरत अपने घर की मालकिन, अपने घर के, अपने शौहर के घर की जिम्मेदार, अपने शौहर के घर की मसूल है। वही मसूलतुन अन मालिही व वलदिही, और कल क़यामत के दिन औरत को उसकी जिम्मेदारी के मुतालिक, उसके शौहर के जो का जो माल है, शौहर का जो पूरा घर है, शौहर के जो बच्चे हैं, शौहर की जो औलाद है, इन सब के ताल्लुक से कल क़यामत के दिन इस औरत से सवाल किया जाएगा। जवाब दे सकेंगी आप? कभी नहीं जवाब दे सकेंगी। शौहर का जो माल है उस माल को आप कहां खर्च कर रही हैं? कहीं इसराफ और फजूल खर्ची में तो नहीं कर रही हैं? कहीं बिला वजह की शॉपिंग तो नहीं कर रही हैं? कहीं बिला वजह के कपड़े लत्ते तो नहीं खरीद रही हैं? कल उस माल के ताल्लुक से, शौहर का जो माल है उस ताल्लुक से, शौहर का जो पूरा घर है उसकी जिम्मेदारी के ताल्लुक से, शौहर के जो बच्चे हैं उन बच्चों की तरबियत के ताल्लुक से इस औरत से सवाल किया जाएगा क़यामत के दिन। ये हैं औरतों के हुकूक व फराइज जो औरतों के ऊपर वाजिब होते हैं। इसी तरह से एक हदीस के अंदर सुनन नसई की रिवायत है, हजरत मुआविया बिन हैबा कुशैरी रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि अल्लाह के रसूल, हमारे ऊपर हमारी बीवियों का क्या हक है? हम में से अगर किसी के पास बीवी है तो जो बीवी है उनके शौहरों का उनके ऊपर क्या हक है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पांच बातें इरशाद फरमाई, कान खोल करके सुन लो। वो पांच बातें क्या हैं? अंत तुतिमहा इदा तुइमत व तकसूहा इदा तसैत वला तद्रिब الوجه वला तुकब्बह वला तहजुर इल्ला फिल बैत। पांच बातें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई कि जब तुम खाना खाओ तो अपनी बीवी को भी खिलाओ, जो तुम खाओ वो अपनी बीवी को खिलाओ। आज बहुत सारे मर्द हजरात घर में खाना नहीं खाते, या घर में खाना खाते भी हैं तो फिर जब मार्केट जाते हैं तो वहां भी लंच करते हैं, वहां भी खाना खाते हैं और अब बीवी के लिए, अपनी बेगम के लिए पार्सल नहीं लेकर के आते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, बुखारी की रिवायत है कि जो तुम खाओ जब खाओ तब खिलाओ, जो खाओ वो खिलाओ। क्या ऐसा शौहर हजरात कर रहे हैं? घर में तो बीवी के साथ खा ले रहे हैं मगर जब घर से बाहर मार्केट के लिए निकलते हैं वहां न जाने होटलों में क्या क्या खाते हैं, क्या क्या डकार लेते हैं और बीवी के लिए उसका कुछ हिस्सा नहीं लेके आते। कल क़यामत के दिन बाज पुरुष होगी, सवाल किया जाएगा आपसे कि जब आपने खाना खाया, जो खाना खाया वो खिलाया अपनी बीवी को। वतकसूहा इदा तसईत, कपड़ा पहनो तो बीवी को पहनाओ। इस मामले में, कपड़ों के मामले में मर्द बेचारा बड़ा गरीब है, बड़ा फकीर है, इनके पास कपड़े नहीं होते, लेकिन औरतों के पास माशाल्लाह बहुत कपड़े होते हैं। इतने कपड़े होते हैं कि रखने की जगह नहीं, अलमारी या अलमीरा जो भी होता है वो सब भरे होते हैं। और अगले दिन अगर कहीं दावत में जाना हो, अगले दिन अगर किसी वलीमे में जाना हो, किसी शादी में जाना हो, उनके पास कपड़े नहीं रहते। ये है औरतों की कंडीशन। इन सब चीजों के ताल्लुक से कल क़यामत के दिन सवाल किया जाएगा। वला तज़रिबिल वजह, तीसरी बात जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई कि औरत को उसके चेहरे पर मारने से बचो, चेहरे पर नहीं मारो। और यहां पर रुक करके मैं एक बात और बता दूं कि दुनिया में किसी मखलूक के लिए, किसी इंसान को उसके चेहरे पर मारना किसी के लिए भी जायज नहीं है। दुनिया में किसी इंसान को उसके चेहरे पर मारना किसी मखलूक के लिए जायज नहीं है। फिर चाहे वो बाप अपने बच्चे को मारे, माँ अपने बेटी को मारे, शौहर अपनी बीवी को मारे, भाई अपने भाई को मारे, उस्ताद क्लास में पढ़ने वाले बच्चों को मारे, दुश्मन अपने दुश्मन को मारे, मुसलमान मुजाहिद काफिर को मारे, किसी को के लिए भी उसके चेहरे पर मारना जायज नहीं है। क्यों? बुखारी की रिवायत में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इदा कातला अहदुकुम फलयश्तनिबिल वजह फइन अल्लाह खलक आदम अला सूरती। तुम में से जब कोई शख्स क़िताल करे, तुम में से जब कोई शख्स जंग करे, लड़ाई करे, लड़ाई किससे होती है? काफिर से होती है, दुश्मन से होती है।
फलयस्तनिबिल वजह, तो चेहरे से बचे, चेहरे पे नहीं मारे, चेहरे से बचे, चेहरे पर नहीं मारे। फ़इन्नल्लाह खलक आदम अला सूरती, क्यों? इसलिए अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उनकी अपनी शक्ल पर पैदा किया है। इस वजह से चेहरे पर मारना दुनिया में किसी मखलूक के लिए जायज़ नहीं है। इस हदीस में खसूसियत के साथ तज़किरा है कि कोई शौहर अपनी बीवी को उसके चेहरे पर ना मारे। और एक दूसरी रिवायत में है, वला तज़रिब ज़र्बम मुबर्रहा, कि अगर मारने की ज़रूरत पेश आ भी जाए, मारने की नौबत आ भी जाए, तो ऐसी मार ना मारे जो निशान छोड़ने वाली हो, जो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देने वाली हो। ऐसी मार ना मारे कि कट जाए, फट जाए, टूट जाए या बेहोश हो जाए। इतनी सख्त मार ना मारे, हल्की फुल्की मार दे, हल्की फुल्की मार मारे, ऐसी मार मारे। तो इतनी सख्त मार मारना औरत के लिए भी जायज़ नहीं है। कोई शौहर अपनी बीवी को नहीं मार सकता। लिहाजा ये सारे हुकूक औरतों के हैं। और पांचवीं बात जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई, वला तहजुर इल्ला फिल बैत, झगड़ा किससे नहीं होता, मियाँ बीवी में झगड़ा हो जाता है, ना इत्तफाकी हो जाती है, मियाँ बीवी में बहसो तकरार हो जाती है, आपस में किसी मसले को लेकर के आपस में नाचाती और बहसो तकरार हो जाती है, तो ऐसी सूरत में शौहर अपना घर छोड़ करके बाहर सोने नहीं जाए, ये शौहर के लिए जायज नहीं है। अगर कतए ताल्लुक भी हो जाए तब भी घर के अंदर रहे, घर छोड़ करके बाहर ना जाए, ये शौहर के लिए जायज़ नहीं है। लिहाजा अगर ऐसी ज़रूरत और ऐसी कंडीशन आ भी जाती है तो शौहर अपने घर के अंदर रहे, चारपाई अलग कर दे, बिस्तर अलग कर दे, मगर घर छोड़ करके बाहर ना जाए, ये शौहर के लिए जायज़ नहीं है। ये तमाम हुकूक बीवियों के हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मर्दों के ऊपर फ़र्ज़ करार दिया है। अगर इन तमाम बातों को आप समझ लें, इन पर गौर से देख लें, इनको संजीदगी से सोचें, तो आपको एक तीसरी बात नज़र आएगी। क्या? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बेहतरीन अय्युन निसाई खैर, सबसे अच्छी और सबसे बेहतरीन औरत कौन सी है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तसुर्रु कैदा नज़रत इलैहा, जब तुम उसकी तरफ देखो तो तुम्हें खुश कर दे, जब तुम उसकी तरफ देखो तो तुम्हें मसरत का सामान पैदा कर दे, तुम्हारा दिल खुश हो जाए। मगर आज की औरतें हैं जो घर के अंदर रहती हैं तो सजेंगी नहीं, संवरेंगी नहीं, बनाव सिंगार नहीं करेंगी, मगर किसी दावत में जाना हो, शॉपिंग के लिए जाना हो, वलीमे में जाना हो या किसी और प्रोग्राम के लिए जाना हो तो देखो घंटों भर आईने के सामने खड़े रहेंगे, न जाने कैसी कैसी हरकतें करती रहती हैं आईने के सामने। मगर जो उसका अपना शौहर है, जिसे उसको खुश करने की जरूरत है, उसके लिए बिल्कुल चुड़ैल की तरह बनी रहती है, उसको नहीं खुश करेंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सबसे बेहतरीन, सबसे अच्छी औरत वो है जब तुम उसकी तरफ देखो तो तुम्हें खुश कर दे। वह इदागिब तानहा हफिजत का फीमाल फीमाली का व नफसिहा, जब तुम गायब हो जाओ, जब तुम